हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ आरुषि और मैं अक्सर अपनी कहानियों में कविताओं को पिरो के बोलती हूँ। तो आज भी एक कहानी लेके आई हूँ मैं। कहानी है एक प्रोफेसर साहिबा की। नई नई जॉइनिंग हुई है एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर और जैसे ही वो यूनिवर्सिटी में पहुँचती हैं उन्हें साड़ी पहनना बहुत पसंद था। तो कॉटन की साड़ी पहन के एक छोटी सी बिंदी लगा के चली जाती थी और वहाँ जितने भी प्रोफेसर बैठे थे उनके सबके दिल का हाल बेहाल करके आ जाती थी। तो वहाँ एक प्रोफेसर थे जो उनसे कुछ नहीं कहते थे, उनको देखते थे, मुस्कुराते थे और जब भी वो उनसे मिलती थी बस एक बात कहते थे, तुम साड़ी पहन के मत आया करो। वो शुरू शुरू में तो कुछ नहीं कहा उन्होंने कि अच्छा नहीं लगता ऐसे, पर जब ज़्यादा हो गया कि हर दूसरे दिन कि तुम साड़ी पहन के मत आया करो, तुम साड़ी पहन के मत आया करो, तो एक दिन मोहतरमा अच्छे से बरस गई। क्या दिक्कत है तुमको? क्या दिक्कत है मेरी साड़ी से? मेरी मर्जी, मैं पहन के आऊँगी। तो वो मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि ज़रा पुरानी दिल्ली में मिलिए एक दिन, कविताएं मैं भी करता हूँ, बताता हूँ आपको कि साड़ी क्यों नहीं पहन के आया करिए। कहती हैं ठीक है। अगले दिन मिले दोनों और उस दिन भी वो साड़ी पहन के आई। उस दिन कुछ नहीं बोले, बस मुस्कुरा के कहा बहुत प्यारी लग रही हो। फिर वो कहती हैं ये सब छोड़ो, मुझे ये बताओ कि साड़ी पहन के मैं क्यों नहीं आऊँ। तो कहते हैं रुको रुको बताते हैं। तो वो कहना शुरू करते हैं कि तुम साड़ी पहन के मत आया करो, तुम साड़ी पहन के मत आया करो, मैं अपनी कविता भूल जाता हूँ, फिर तुम्हारी उलझी उलझी जुल्फ़ें सुलझाने के ख्वाब सजाता हूँ। कभी तुम्हारी सुरमई आँखों में, कभी तुम्हारे झुमके को देख, कभी तुम्हारी सुरमई आँखों में, कभी तुम्हारे झुमके को देख, मैं फिर तुम्हारे सुंदरता के जाल में फंस जाता हूँ। काली साड़ी तो बिल्कुल भी नहीं, काली साड़ी तो बिल्कुल ना पहना करो, उसमें श्री कृष्ण सी पवित्र लगती हो। और कितनी बार समझाऊं मैं, अरे उसमें भाई बला की खूबसूरत लगती हो। और ये नीली साड़ी, और ये नीली साड़ी पहन के तुम मेरी कविताओं की नीली स्याही बन के आ जाती हो। और ये नीली साड़ी पहन के तुम मेरी कविताओं की नीली स्याही बन के आ जाती हो। तुम्हें पता भी है अपने चक्कर में कितने कवियों की तुम कविता बन जाती हो। और ये गुलाबी साड़ी तो बिल्कुल नहीं, इसमें तुम कमल के फूल सी खिलती हो और फिर हम जैसे कीचड़ की गलियों में आके हमारे दिलों में बसती हो। और ये तुम्हारी सफ़ेद साड़ी, और ये तुम्हारी सफ़ेद साड़ी हर बार दिल ले जाती है, चांदनी रात के चंद्रमा के जैसे दूर से ही सताती है। और उस दिन जो तुम पीली साड़ी में सूरजमुखी सी चमक रही थी, तुम्हें पता भी है हम जैसे कितने मामूली भंवरों की तुम मोहब्बत बन रही थी। और आखिर में सब रंग छोड़ो, और आखिर में सब रंग छोड़ो, कभी आना तो लाल साड़ी में आना। और आखिर में सब रंग छोड़ो, कभी आना तो लाल साड़ी में आना, और बस आके मेरे घर की लक्ष्मी बन जाना। हाथों में चूड़ा और पैरों में पायल छनकाती हुई आना, कभी साड़ी में आना तो पूरी की पूरी मेरी होके आना। अब जब ये सुनती हैं तो बस उनका दिल भी उनके ऊपर फिदा हो गया। धीरे धीरे बातें होने लगी, मोहब्बत शुरू हो गई, डेट वेट करने लगे और शादी की बात आई तो उन्होंने अपने घर पे बताया, लेकिन मैडम के पिताजी माने नहीं, कहीं और ज़बरदस्ती शादी करा दी। अब यहाँ पे दो तरीके के प्रेमी आते हैं। पहले जो ब्रेकअप होने के बाद अपने प्रेमी को गाली गलौज करते हैं, नफ़रत करते हैं और उसे बुरा भला बोलते हैं, और दूसरे जो ठहर जाते हैं, जो हो गया ठीक हो गया, कल भी मोहब्बत थी, आज भी मोहब्बत थी, हमेशा रहेगी, पर अब कुछ नहीं कर सकते। तो इसमें से हमारी मोहतरमा थी, तो वो लिखती हैं कि छूटा एक ख्वाब लिखा है, छूटा एक ख्वाब लिखा है, पन्नों पे तेरा साथ लिखा है, घबराया हुआ हर एक अल्फाज लिखा है, समंदर से गहरा राज लिखा है, लिखा है दर्द दिल का कहा, लिखा है आँखों का सहा, लिखा है रब सा तुझे, लिखा है तुझे मेरे जीने की वजह, लिखा है कि तू मेरा आसमान है, लिखा है कि तू मेरा आसमान है, लिखा है कि तू मेरा जहान है, लिखा है चंद्रमा तुझे, लिखा है सजने संवरने की वजह तुझे। लेकिन अब आसमान बड़ा फीका सा लगता है, लेकिन अब आसमान बड़ा फीका सा लगता है, मेरी दुनिया में अब बस अमावस का अंधेरा सजता है, लगता है कि सजना संवरना भूल ही गई हूँ, तेरे बिना जीना मौत सा लगता है। याद मेरी आए तुझे तो तू भी कलम उठा कुछ लिख लेना,
शब्दों की तालमेल ना बने तो सिर्फ जज्बात लिख लेना कि आज भी मेरा एक ख्वाब सजा है, पन्नों पे तेरा मेरा साथ लिखा है। और इधर हमारे जो प्रोफेसर साहब थे वो नफ़रत वाली मोहब्बत में थे, तो वो लिखते हैं कि कुछ हम ना बचे, कुछ तुम ना बचे, कुछ जवानी ना बची, कुछ हम ना बचे, कुछ तुम ना बचे, कुछ जवानी ना बची, तेरे बाद मेरी कहानी कहानी ना बची, और तुम जो सुरमई काजल लगा के किसी और के साथ आ जाती हो, और तुम जो सुरमई काजल लगा किसी और के साथ आ जाती हो, अब दिल में प्रेम के लिए मेहरबानी ना बची। और वफ़ाए इश्क की दास्तान में तुम तो बड़ी पीछे छूट गई, और वफ़ाए इश्क की दास्तान में तुम तो बड़ी पीछे छूट गई, सुना है मेरे साथ कई और आशिकों का दिल लूट के ले गई, और मेरे वस्ल की रात की झूठी कहानियाँ तुम सब में बताती हो। मतलब कुछ हुआ भी नहीं, कभी मिले भी नहीं, वो कहानियाँ तुम बताती हो कि मेरे वस्ल की रात की झूठी कहानियाँ तुम सब में बताती हो, और यहाँ मेरी जवानी बस तुम्हारा माथा चूमने में रह गई। गर्व है मुझे खुद पर, गर्व है मुझे खुद पर कि तुमसे बिछड़ कर भी मैं ज़िंदा रह गया, यूं ही हंसते हंसते मैं सब कुछ सह गया, पर तुमने तो मेरी मौत के लिए पहले से ही अर्थी सजा रखी थी, पर तुमने तो मेरी मौत के लिए पहले से ही अर्थी सजा रखी थी, मेरे जनाजे के लिए सफ़ेद सलवार और कमीज़ सिला रखी थी। शुक्रिया।